हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आज जिस बारे में हम लोग बात करेंगे वो है यूपी एसएससी जूनियर असिस्टेंट मेंस रिजल्ट 2025 के बारे में। हाँ दोस्तों, आप लोग सही सुनिए। यूपी एसएससी जूनियर असिस्टेंट मेंस का रिज़ल्ट रिलीज़ हो चुका है। कैसे आप लोग डाउनलोड करेंगे एंड कैसे चेक करेंगे, आइए हम फुल डिटेल्स में बात करते हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल, UPSSC Junior Assistant Result 2025 has been released by the Uttar Pradesh Subordinate Service Selection Commission for the post Combined Junior Assistant। इसका जो टोटल पोस्ट है 1262 पोस्ट है। एंड दोस्तों UPSSC जूनियर असिस्टेंट मेंस रिजल्ट 2025 डाउनलोड कैसे आप लोग चेक करेंगे। So first of all, a total of 1262 various posts including combined junior assistant, junior clerk, assistant level 3 are to be filled through the recruitment drive. The commissions had conducted the mains exam. इसका जो मेंस एग्ज़ाम कंडक्ट किया था 27 अगस्त 2025 को अक्रॉस द स्टेट। दोस्तों स्टेप बाय स्टेप बात करते कैसे आप लोग चेक करेंगे। So first of all, go to the official website www.upssc.government.in. Then find the UPSSC exam section. Search for the UPSSC mains result 2025 on the website to find the relevant section UPSSC exams. So दोस्तों locate your exams result link. आप लोग को दिखेगा वहाँ पर look for specific result link on the UPSSC exam mains result 2025 ऐसा लिखा रहेगा। देन आप लोग क्या कीजिएगा, एंटर योर डिटेल्स, क्लिक ऑन द रिजल्ट लिंक, एंटर योर रजिस्ट्रेशन नंबर, डेट ऑफ बर्थ एंड अदर रिक्वायर्ड डिटेल्स ऑन द रिजल्ट पेज। दोस्तों उसके बाद व्यू योर रिजल्ट, आप लोग जब भी क्लिक कीजिएगा सही रिजल्ट आप लोग को दिखेगा। व्हाट आफ्टर यूपीएसएससी मेंस रिजल्ट 2025 में रिजल्ट निकले के बाद उसके बाद क्या होगा। As per the selection process, now all the shortlisted candidate will have to appear for the next typing round. It is noted that total 15,174 candidates have been shortlisted for the recruitment 1262 पोस्ट। आप लोग को 15,174 कैंडिडेट शॉर्टलिस्टेड होगा 1262 पोस्ट के लिए, कंबाइंड जूनियर असिस्टेंट, जूनियर क्लर्क एंड असिस्टेंट लेवल 3। सो दोस्तों आप लोग रिज़ल्ट चेक कीजिए। इसके रिगार्डिंग कुछ भी प्रॉब्लम रहेगा दोस्तों प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा एंड चैनल को लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।